नमस्कार दोस्तों, आज आए थे सरकारी स्कूल में गांव कुट्ठीवाड़े में। देख लो वसंत ऋतु के नज़ारे। शहतूत का पेड़ बिल्कुल हरा भरा, फल आने शुरू हो गए इस पर। यहाँ पे कितनी अच्छी बात लिख रखी है, इफ़ यू कट ए ट्री यू विल किल ए लाइफ, इफ़ यू सेव ए ट्री यू सेव ए लाइफ। नो ट्रीज नो मैनकाइंड, लव योर लाइफ प्लांट मोर ट्रीज। ये यहाँ पे फूल हैं, गुलाब के फूल और ये और कुछ पौधे, हरियाली। ये गवर्नमेंट स्कूल का मिड डे मील का मेनू। बताओ वीडियो आपको कैसी लगी। ये कुछ और बातें लिख रखी हैं इम्पोर्टेंस ऑफ ट्रीज की। स्वीट मॉर्निंग, हैव ए नाइस डे, थैंक यू।